एक घने जंगल में चूहा चीकू रहता था। वह नटखट और फुर्तीला था, लेकिन अकेलापन उसे बहुत खलता था। एक दिन उसने अपने दोस्तों से कहा, अब मैं शादी करना चाहता हूं ताकि मेरी जिंदगी और मजेदार हो जाए। उसकी बात सुनते ही जंगल में धूम मच गई। सभी जानवरों को यह जानने की उत्सुकता थी कि इतनी छोटी कदकाठी वाला चूहा आखिर किससे शादी करने वाला है। जब पता चला कि चीकू की शादी चूही चिन्नी से होने वाली है तो पूरा जंगल खुशी से झूम उठा। सभी जानवरों ने तय किया कि वे इस शादी को यादगार बनाएंगे और अपनी अपनी खास शैली में इसमें शामिल होंगे। चीकू और चिन्नी की शादी के लिए जंगल में हर ओर तैयारियां जोरों पर थीं। आखिरकार शादी का दिन आ गया और सभी जानवर खुशी से झूम रहे थे। चीकू और चिन्नी ने एक दूसरे को वचन दिए और सभी जानवरों ने इसे बड़े उत्साह के साथ देखा। जंगल में हर ओर प्यार और खुशी का माहौल था और सभी जानवरों ने उन्हें बधाई दी। चीकू और चिन्नी ने एक दूसरे के साथ नृत्य किया जो खुशी से झूम रहे थे। सभी जानवरों ने मिलकर उस शादी को मनाया और स्वादिष्ट भोजन का आनंद लिया। चीकू और चिन्नी ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर कहानियां सुनी और इस खास पल को संजोया। चूहों के झुंड ने शादी की जगह को सजाने की जिम्मेदारी ली। उन्होंने रंग बिरंगे फूलों, पत्तों और चमकीले बीजों से मंडप बनाया। तितलियां और तोते रंग बिरंगे फूलों की मालाएं लाए। बंदरों ने पेड़ों पर झालरें लटकाईं, जबकि हाथियों ने अपनी सूंड से पानी छिड़क कर माहौल को ठंडा और सुगंधित कर दिया। बिजू का पक्षी और मोर मिलकर संगीत की तैयारी करने लगे तो झरने की कलकल ध्वनि ने माहौल को और सुरीला बना दिया। जंगल के सभी प्राणी चीकू की अनोखी शादी को लेकर बेहद उत्साहित थे और अपनी अपनी खास शैली में इसमें शामिल होने को तैयार थे। शादी की रस्में शुरू होने के साथ ही सभी जीव जंतुओं का उल्लास बढ़ गया और उन्होंने चीकू और उसकी साथी के लिए अपने दिल से शुभकामनाएं दी। संगीत की धुन और नृत्य की लय में सभी जीव जंतु मिलकर चीकू और उसकी साथी के लिए शुभकामनाएं देने लगे, जो एक अद्भुत प्रेम कहानी का हिस्सा बनते जा रहे थे। चीकू और उसकी साथी एक दूसरे को देखते हुए अपने प्यार का इजहार करते हैं, जबकि उनके चारों ओर मौजूद सभी जीव जंतु इस पल को और भी खास बनाने में जुटे हैं। जब चीकू और उसकी साथी ने एक दूसरे के साथ अंगूठियां बदलने का पल बिताया, तब सभी जीव जंतु खुशी से झूम उठे और इस अद्भुत मिलन को मान्यता दी। सबसे पहले जंगल के राजा हाथी बाबू अपनी शाही चाल में चलते हुए आए। उनकी पीठ पर बंदर ढोल बजा रहे थे और उनकी सूंड में चमकीले कपड़े लहराते हुए झंडे बंधे थे। जैसे ही वे मंडप के पास पहुंचे, उन्होंने अपनी सूंड से गुलाब की पंखुड़ियां बरसाईं, जिससे शादी का माहौल और भी सुंदर हो गया। फिर आई बंदरों की टोली। वे झूलते, उछलते और मजाक करते हुए मंडप तक पहुंचे। उन्होंने चूहा चीकू को छेड़ते हुए कहा, इतना छोटा दूल्हा कैसे संभालेगा शादी के बाद की जिम्मेदारियां। इस पर चीकू ने मुस्कुराकर कहा, शादी जिम्मेदारी से ज्यादा प्यार की बात होती है और मैं इसमें नंबर 1 हूं। फिर पंछियों का एक जश्न भरा झुंड मंडप के ऊपर उड़ता हुआ आया। उनके रंग बिरंगे पंख धूप में चमक रहे थे और उन्होंने शादी की खुशियां बढ़ा दी। एक तोते ने नीचे बैठे मेहमानों की हंसी और बातचीत की आवाजों की नकल करते हुए सभी को हंसाया। इसके बाद एक शाही घोड़ा अपनी रंग बिरंगी सजावट में मंडप की ओर बढ़ा। उसका चमकदार साज सामान हर किसी का ध्यान आकर्षित कर रहा था। घोड़े की उन्मुक्त लंबी किना अपने रानी की तरह बह रही थी, जो इसे और भी राजसी बना रही थी। अब बारी थी मोरों की। उन्होंने अपनी रंगीन पंख फैलाकर शानदार नृत्य किया। उनकी पायल जैसी आवाज से पूरा जंगल गूंज उठा। मोरनी टोली ने दुल्हन चिन्नी का खास स्वागत किया और उसे सुंदर फूलों की माला पहनाई। छोटे छोटे खरगोश तेजी से कूदते हुए आए और अपनी लंबी मूंछों को हिलाते हुए बोले, हम यहाँ मिठाइयाँ बांटने आए हैं। वे अपने साथ गाजर की हलवा और जंगली बेर की मिठाइयाँ लाए थे। चालाक लोमड़ी अपनी चाल में आते हुए बोली, मैं इस शादी में मजेदार पहेलियां पूछूंगी। जो भी गलत जवाब देगा उसे मजेदार सजा मिलेगी। सभी जानवर हंसने लगे और तैयार हो गए। सभी जानवरों ने एक दूसरे को देखकर हंसते हुए कहा कि वे लोमड़ी की पहेलियों का सामना करने के लिए पूरी तरह तैयार हैं। जंगल में एक खुशहाल माहौल बन गया। लोमड़ी ने अपनी पहली पहेली पूछी। सभी जानवर ध्यान से सुनने लगे। उल्लू ने अपने गहरे विचार में डूबकर उत्तर खोजने की कोशिश की। जानवरों ने एक दूसरे से फुसफुसाते हुए अपने उत्तर देने की कोशिश की। कुछ उत्साहित थे और कुछ थोड़े नर्वस। एक चंचल गिलहरी ने ऊंची आवाज में पहले जवाब देने का प्रयास किया। तोतों ने अपनी मीठी आवाज में गाना गाकर समाम बांध दिया। चूहा चीकू ब्याह रचाए, चूहिया चिन्नी संग मुस्काए। उनकी तान सुनकर पूरा जंगल झूम उठा। सबसे आखिर में जंगल के राजा शेर की बारी आई। उनकी गरजती आवाज से पूरा जंगल गूंज उठा, लेकिन वे बहुत प्यार से आए।
जंगल के सभी जानवर शेर के चारों ओर इकट्ठा हुए। उनकी आंखों में प्रशंसा और जिज्ञासा थी जब उन्होंने उसकी घोषणा सुनी। चमकीले रंगों के फूलों ने इकट्ठा होने के आसपास महक बिखेर दी, जिससे जंगल उत्सव के मौसम में जीवंत हो उठा। जानवर खुशी से नाच रहे थे, अपनी अनोखी हरकतों और मित्रता का प्रदर्शन करते हुए पेड़ों के बीच से आती धूप में। एक रंगीन बैनर दो पेड़ों के बीच लटका हुआ था जिस पर लिखा था चीकू और चिन्नी की शादी की खुशी में, और जानवर नीचे एक समूह फोटो के लिए इकट्ठा हुए। एक खूबसूरत केक जो फूलों और फलों से सजा हुआ था, समारोह के केंद्र में रखा गया प्रेम और एकता का प्रतीक। एक चंचल गिलहरी और एक चालाक लोमड़ी मिलकर सभी जानवरों को केक के टुकड़े परोसते हुए दोस्तों के बीच सहयोग और खुशी का प्रदर्शन कर रहे थे। जब सभी मेहमान आ गए तो शादी की रस्में शुरू हुई। चूहा चीकू और चूही चिन्नी ने एक दूसरे को फूलों की माला पहनाई। हाथी ने अपनी सूंड से तिलक किया, बंदरों ने नाच गाना किया और मोरों ने अपने पंख फैलाकर मंडप को ढंक दिया। लेकिन तभी मजेदार हंगामा हो गया। बंदरों की टोली ने शादी को और दिलचस्प बनाने के लिए चीकू का जूता छिपा दिया। चीकू हंसते हुए बोला, चलो तुम्हें शहद और मूंगफली खिलाता हूं। यह सुनकर सभी बंदर खुश हो गए और नाचने लगे। उन्होंने खुशी खुशी जूता वापस कर दिया। शादी की रस्में पूरी हुई और सभी ने मिलकर इस खास मौके को यादगार बना दिया। मेहमानों ने शादी की मिठास और खुशियों का जश्न मनाया। सभी ने मिलकर गीत गाए और नाच गाने का आनंद लिया। शादी की रात ने एक खूबसूरत याद को जन्म दिया जो हमेशा के लिए सबके दिलों में बसी रहेगी। दोनों ने अपने जीवन के नए अध्याय की शुरुआत की और सभी ने मिलकर इस खुशी का जश्न मनाया। शादी की रस्में समाप्त होने के बाद सभी ने हंसते खेलते विदाई दी। नए जीवन की शुरुआत करते हुए चीकू और चिन्नी ने अपनी शादी के हर पल को सहेज कर रखा। अब वे अपने नए जीवन की शुरुआत कर रहे थे प्यार और दोस्ती के साथ। चीकू और चिन्नी ने अपनी नई जिंदगी को और रंगीन बनाने के लिए शौक से खरीदारी की। अपने नए घर में प्यार और खुशियों के साथ उन्होंने अपने जीवन के हर कोने को संजोया। अब बारी थी शानदार भोज की। सभी जानवरों के लिए उनके पसंदीदा भोजन की व्यवस्था की गई थी। हाथियों के लिए गन्ने और केले, बंदरों के लिए मूंगफली और शहद, खरगोशों के लिए गाजर का हलवा, मोरों के लिए मीठे बेर, बिल्लियों के लिए दूध और मलाई, चूहों के लिए गेहूं, चावल और मेवा। जैसे ही भोज शुरू हुआ सभी जानवर खाने में जुट गए, लेकिन तभी गिलहरी ने चिल्लाकर कहा, अरे बंदर चोरी चुपके सबसे ज्यादा मिठाइयाँ खा रहे हैं। यह सुनकर सभी हंस पड़े और बंदर शर्मा गए। सभी जानवरों के बीच हंसी की लहर दौड़ गई और बंदर शर्माते हुए अपनी मिठाइयों को छोड़ने लगे। हाथियों ने अपने बड़े बड़े कानों से हवा में फड़फड़ाते हुए कहा, कोई बात नहीं, हम सब मिलकर खा सकते हैं। और फिर सभी ने मिलकर खाने का आनंद लिया। जानवरों ने अपनी अपनी थालियों से स्वादिष्ट व्यंजन एक दूसरे को दिए और माहौल हंसी और दोस्ती से भर गया। खरगोश गाजर का हलवा चखते हुए किलकारी मार रहे थे, मोर अपने सुंदर पंखों को खोलकर नाच रहे थे और बिल्लियां दूध की मलाई में मस्त थीं। अंत में शादी की सारी रस्में पूरी हुईं। चूहा चीकू और चूही चिन्नी ने सबका धन्यवाद किया। शेर ने आशीर्वाद देते हुए कहा, आज हमने देखा कि खुशी का असली मज़ा एक दूसरे के साथ मिलकर मनाने में है। ये शादी हमेशा याद रहेगी। चूहों की टोली चिन्नी को डोली में बैठाकर विदा करने लगी। मोर, तोते और खरगोश उनके आगे आगे चल रहे थे। सभी ने मिलकर नाच गाकर इस अनोखी शादी को यादगार बना दिया। अंत में शादी की सारी रस्में पूरी हुईं। चूहा चीकू और चूही चिन्नी ने सबका धन्यवाद किया। शेर ने आशीर्वाद देते हुए कहा, आज हमने देखा कि खुशी का असली मज़ा एक दूसरे के साथ मिलकर मनाने में है। यह शादी हमेशा याद रहेगी। चूहों की टोली चिन्नी को डोली में बैठाकर विदा करने लगी। मोर, तोते और खरगोश उनके आगे आगे चल रहे थे। सभी ने मिलकर नाच गाकर इस अनोखी शादी को यादगार बना दिया। जैसे जैसे शाम ढलने लगी सभी ने एक दूसरे को गले लगाया और चिन्नी को विदाई देने के क्षणों को संजो कर रखा। चूहों की टोली और उनके दोस्तों की आंखों में खुशी के आंसू थे, जिनसे उनकी भक्ति और सच्ची मित्रता प्रकट हो रही थी। सूर्यास्त की सुनहरी किरणें सबके चेहरे पर चमक ला रही थीं। इस अनोखी शादी का आनंद हमेशा के लिए उनके दिलों में बसा रहेगा। चूहा चीकू की शादी सिर्फ एक समारोह नहीं थी, बल्कि यह दिखाती थी कि सभी का जीवन अपने तरीके से खास होता है। चाहे कोई बड़ा हो या छोटा, जंगल के सभी जानवरों ने मिलकर यह साबित कर दिया कि खुशी और प्यार सबसे बड़ी ताकत होती है। और इस तरह चीकू और चिन्नी अपनी नई जिंदगी की ओर खुशी खुशी बढ़ चले, जबकि जंगल में उनकी अनोखी शादी की कहानियां सालों तक सुनाई जाती रहीं। शाम का सूरज जंगल पर सुनहरी रोशनी बिखेर रहा था, जबकि जानवर खुशी से नाचते और चीकू चिन्नी के विवाह की खुशियां मनाते हुए नजर आ रहे थे।
एक बुद्धिमान पुराना उल्लू और शरारती खरगोश अपने अनुभवों को साझा करते हुए हंसते हुए नजर आ रहे थे, जैसे इस अद्भुत दिन की खुशियां सभी के दिलों में बसी हों। चीकू और चिन्नी अपने पहले डांस के लिए तैयार हुए, चारों ओर रंग बिरंगे फूलों और पत्तों के बीच, जहां उनके दोस्तों ने उन्हें घेर रखा था। इस खास पल को कैद करने के लिए एक प्यारा गिलहरी अपने छोटे से गुलदस्ते के साथ कैमरा पकड़े खड़ा था, जबकि अन्य जानवर खुशी से नए दूल्हा दुल्हन का उत्साह बढ़ा रहे थे।